जय निषाद राज भाइयों, आज मेरे नए व्लॉग में आपका स्वागत है। मैं तुम्हें बताता हूँ नई नई मच्छियाँ। ये लाल परी मच्छी है, इसको नरेन भी बोला जाता है हमारी भाषा में। आपकी भाषा में क्या बोला जाता है कमेंट में बताना। और तिलपिया है और ये पतोला मछली है। ये नर्मदा में पाई जाती है वैसे तो। मेरे यहाँ टंकी पे मैंने छोड़ दी है मच्छी। लाइक और सब्सक्राइब